ये है शिन क्यारी। शिन पश्तो जबान का लफ्ज है जिसका मतलब है सब्ज और क्यारी कहते हैं जिसमें फूल लगाए जाते हैं। शिन क्यारी जिला मानसेरा का निस्बतन छोटा मगर इंतहाई खूबसूरत सरसब्ज और शादाब और दिल को मोह लेने वाले हसीन नजारों से मुज़य्यन शहर है जिसे चारों तरफ से पहाड़ों ने अपनी बाहों में कैद कर रखा है। जहाँ दरियाए सिरन इसकी खूबसूरती को चार चांद लगा देता है, वहीं इसके अतराफ में बहते अनगिनत चश्मे और झरने हसास दिलो दिमाग को अपने शहर में जकड़ लेते हैं। गोया फितरत की तमाम तर रानाइयाँ यहाँ अपने उरूज पर नजर आती हैं।